बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। उम्मीद करना सब तकने वाले ठीक ठाक हो सो, अल्लाह ताला दी इज़्ज़ो ईमान विच हो सो। जनाब तुसां तक की TRR चैनल मैं तुसां तनवीर इलैक्ट्रॉनिक्स खानाबाद तो जनाब अज साढ़े को आया हीटर एक हीटर रिपेयर तकने उसें जी क्या मसला है उसकी रिपेयर करने तो तुसां की दसने जनाब हीटर केड़ा है जी। जनाब यह साढ़े को हीटर जो आया है रिपेयर होने वास्ते हूँ चेक करने असी खोलने क्या मसला है इसकी इशारा करना सिर बात होगी जी। जनाब अस हूँ हीटर खोलने चेक करने क्या हिसाब है इसलिए कियां खराब हो गया जनाब। जी जनाब अस खोलने लगे हैं तो फिर तुम की सालने भी क्या फॉल्ट इसमें तकरीबन सारे पेज खुली गए जी। गाइस तक्की सकने हो अस फिलहाल खोलिया हुआ हूँ चेक करने क्या फॉल्ट इसमें जी। तय गाइस तक्की सकने हो फॉल्ट असा की लब्भा हुआ इत्थे जनाब होना एक थर्मोस्टेट इस जगह पर जरा कमरे जिला हीट ज़्यादा हो जानी है ना फिर ऑटोमैटिक बंद हो जाना ऑन ऑफ हो जाना ठीक है ना। ये हूँ पूरा जैसा बसा ना तो इंशाल्लाह ये चली पेसी फिर असा किसान नहीं हुई जी। तो गाइस फाइनली असा लाई खड़िया हुआ पुरजा जा चेक कर सकते जनाब तो हीटर पखा चली पाया तो हीटर भी चेक करसा हूँ इंशाल्लाह हीटर भी चलसी। जनाब हीटर लाया हूँ गरमैश देना होना लगे जनाब ये साड़ी अज की वीडियो अगले व्लॉग वास्ते असा की इजाज़त इंशाल्लाह नवी वीडियो हाज़र होसा इस तरह तुम की कम दसा अपना दुआ याद रखे अल्लाह सोने नवाल है।